मशीन। वाशिंग मशीन की प्लेट आ, समद लगा रहे हैं अच्छे तरीके दे नाल भी चैन है ना जोड़ा जुड़ जाए ये अच्छे तरीके ना बिल्कुल अच्छे तरीके ना जुड़ जाए। यह प्लेट के नाल चैन वड्डा जोड़ दिता वा। ये हुण असीं इहनूं समद लगा के वाशिंग मशीन दे विच फिट करना वा। रोक ला आ प्लेट फिट करनी है वाशिंग मशीन का टापा इत्थे अच्छे तरीके दे नाल समद लगावांगे जिहड़ा बाद चों लीकेज ना करे, पानी लीक ना करे, लीक होने के नुकसानात आ अच्छे तरीके नाल समद लावांगे। समद अक्सर तर लीक छेती जल्दी हो जाता वा, इस वजह तो भाई इतने ना समद लोग थोड़ी लगाते हैं सिर्फ बचत करने वास्ते। ज़्यादा जिन्नी समद लगाओगे उन्नी पकड़ ज़्यादा होएगी प्लेट की चैन की। अच्छे तरीके नाल समद लगाओ। लीक फिट हो गई लागे लागे रख ला। अच्छा नीचे वाले मुकाबले में पाई नीचे वाले ऊपर लेनू यह प्लास्टिक की पुली, ये उपर बेल्ट चलता है, बहुत अच्छी पुली है। ज़्यादातर लोग लोहे की भी लगा देंगे, स्पीड वो लोहे की पुली लगाने तेज़ भी हो जाती है। प्लास्टिक की भी पुली लगा दी है। बेल्ट जोड़ा वा इनू टक वाला लगाईदा वा जोड़ा जल्दी खराब नहीं होता। अलाइनमेंट यदि अच्छे तरीके नाल सही रखो तो बेल्ट ज़्यादा देर कटदा वा। असी वाशिंग मशीन के मोटर के बैरिंग पान लगे हैं। बैरिंग किसी को पुलर किसी वेले नहीं होंदा हैगा, पुलर ना नहीं तो इस तरह सट लगा के निकाल सकते हैं। बैरिंग अच्छे तरीके दे नाल निकल जाता वा, घुमा के ना बैरिंग निकल जाता है। रख लो दूसरा बैरिंग निकालन लगे हैं। बैरिंग मोटर को अच्छे पाईदे आ, फिर ज़्यादा देर कटते हैं। अच्छे तरीके दे नाल बीयर मैक्स के बैरिंग डाली। वाशिंग मशीन की मोटर का वा रूटर, यदा बैरिंग नीचे वाली साइड का ठोक लीदा वा, दूसरा कप बैरिंग ठोकी दा, बस बैरिंग ठोकी दा, ਉਹਦੇ ਨਾਲ आसानी ਨਾਲ फिटिंग हो जाती है। देखो ना आसानी के नाल ठीक है। ये देखो नीचे वाला बैरिंग ठोकता, ऊपर वाला ठोकना, निशानी लगाई सी। देखो निशानी लगाई है, पल्ले रोलर निशानी ला के खोली सी मोटर, निशानी से बिल्कुल फिटिंग आ गई। फिर फिटिंग जी अच्छे तरीके नाल सैट बह जाती है। ऐसी मोटर के नट कस रहे हैं जोड़े काबले। देखो असी ये शार्ट बैरिंग डाल के हटे हैं, ये शार्ट वगैरह चेक करने लगे हैं। शार्ट वगैरह नहीं, शार्ट नहीं है।
लीड आपस में बोल रही हैं, सब ओके है। हम ਅਸੀਂ ਕਪੈਸਿਟਰ ਲਗਾ ਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ 10 UF ਦਾ ਇਹਦਾ ਕਪੈਸਿਟਰ ਹੁੰਦਾ, ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ 10 UF ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਪੈਸਿਟਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਕਪੈਸਿਟਰ ਲਗਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਪੀਡ ਵਗੈਰਾ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਸਪੀਡ बेहतरीन चल रही है। यह चक्कर दूसरी साइड में है, मुखालफ साइड में चक्कर है, बेहतरीन है, स्पीड बहुत अच्छी है, आवाज़ भी नहीं है। फिर ये मुखालफ साइड को होगी। ये पट्टी पर लगा रहे हैं, पट्टी पे फिक्स की हुई थी, पहले ही फिक्स की हुई थी। अक्सर लोग ये लकड़ी ही यूज़ करते हैं या कोई और चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं? नहीं, ज़्यादातर लकड़ी यूज़ करते हैं। वो क्या वजह? क्योंकि लकड़ी पे मैच करके ना लकड़ी पे फिट होती है और कोई चीज़ पे फिट नहीं होगी। और तो अगर ये शार्ट वगैरह हो जाए? हाँ, शार्ट का मैं ये बता रहा हूँ, शार्ट भी नहीं होगी। लकड़ पे शार्ट हो भी जाए ना तो अर्थ वगैरह नहीं, यानी मशीन अगर लोहे की मशीन है तो उसमें अर्थ नहीं आएगा, इस वजह से इसको ज़्यादा तरजीह दी जाती है। हो रही है इसमें। तो वेंडिंग मोटर की जो वेंडिंग होती है वो कौन सी ठीक रहती है? ये कापर ठीक रहती है या सिल्वर? कापर की ठीक रहती है। अच्छा जी। कापर की वाइंडिंग जो है ना वो ज़्यादा पे निकाल दी है और अच्छी रहती है इसकी मोटर जी। सिल्वर अच्छी नहीं रहती क्योंकि सिल्वर एक बार ख़राब हो जाए ना दोबारा वो रिपेयर होती है। और कापर की जो होती है वो रिपेयर भी हो जाती है दोबारा? हो जाती है अगर क्रास वगैरह निकल जाता है उसका, क्रास भी हो जाती है ना पानी जैसे, यानी पानी अंदर आ जाए तो वो शार्ट वगैरह हो जाए, हो जाएगी। एक ऑयल सड़ जाए तो वो दोबारा चेंजिंग हो सकती चेंजिंग हो सकती है अगर वान वगैरह ना हो। है। जी। बेहतरीन है, बेल्ट बड़ा ज़बरदस्त चढ़ गया, 29 नंबर बेल्ट सी ਇਹਦਾ। ओके ਇਹ ਵਾइंडिंग नहीं है दो तारा में, ਇਹ वालियां एक कैपेसिटर ਨੂੰ ਲੱਗ ਗਈ एक साइड ਤੇ, दूसरी ਲੱਗ ਗਈ दूसरी साइड ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ कैपेसिटर ਨੂੰ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਸਰ ਚੱਕਰ ਉਲਟੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸਰ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ। ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਉੱਪਰੋਂ ਤਾਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ कैपेसिटर ਦੀ, ਇਹ ਵਾਲੀ, ਇਹ ਤਾਰ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲਗਾ ਦੇਣੀ, ਇਹ दूसरी तार आ रही है, दो उपरों आ रही कैपेसिटर दियाँ। एक मोटर की कामन तार होगी, ये लगनी है तो डायरैक्ट 220 जी आ रही उधर एक उपर जानी है, उपर लाइट वगैरह चलाने वास्ते है ना, ये करनी है टेप। ਚੱਕਰ ਕਿਹੜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਅਕਸਰ ਉਲਟੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ? ਚੱਕਰ ਇਹਦੇ 2 ਵੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, 1 ਵੇ ਵੀ 2 ਵੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ। ਅੱਛਾ, ਇਹਦੇ ਉਲਟੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ? ਇਹਦੇ ਉਲਟੇ ਨਹੀਂ ਚੱਕਰ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਦੇ ਦੋਵਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਨੂੰ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨ। ਅੱਛਾ, ਦੋਵਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੀ। ਡਰਾਇਰ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਦਾਲ ਪੰਪ ਦੇ
ਉਹਦੇ ਚੱਕਰ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਚੱਕਰ ਨਾ ਦੋਵਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇਹ ਸਮੱਧ ਵਗੈਰਾ ਲਗਾ ਦਈਏ, ਲੀਕੇਜ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਖਦਸ਼ਾ ਪੈਂਦਾ, ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸਿੰਮਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਪਾਣੀ ਸਿੰਮਣ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮਸਲਾ ਵੀ ਨਟ ਅਗਰ ਲੂਜ਼ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਪਾਣੀ ਸਿੰਮਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਜੰਗਾਲ ਪੈਂਦਾ ਵਾ ਇਸ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨੂੰ, ਨਾ ਦੂਸਰਾ ਲੀਕੇਜ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮੱਧ ਲਗਾ ਬਸ ਠੀਕ। ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦੇਣਾ ਵੀ ਖੁੱਲੇ ਨਾ ਇਹ। ਥੋੜੀ ਦੇਈ ਥੋੜਾ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹਨੂੰ। ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਸਪੀਡ ਚੈੱਕ ਕਰ, ਸਪੀਡ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੀ ਜੀ। ਮਸ਼ੀਨ ਸਾਡੀ ਓਕੇ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਇਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਮਸ਼ੀਨ। ਵੇਵ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰਾਂਗੇ। अस्सलामुअलैकुम तमाम दोस्त, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें किसान इलेक्ट्रिक स्टोर को। एड्रेस हमारा गोजरा शहर मोचीवाला रोड पर। हमारे यहाँ वॉशिंग मशीन वगैरह, लाल पंप, इस्त्री वगैरह, जूसर वगैरह सब बिजली का काम किया जाता है। अगर कोई नज़दीकी भाई हमसे काम करवाना चाहता है तो हमसे रब्ता करें। घरेलू वायरिंग का काम करवाना वो भी कर सकते हैं। घरेलू वायरिंग, प्लाजों का काम, लेंटर वगैरह सब बिजली का A to Z काम करते हैं। अगर किसी भाई ने रब्ता